Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My dear respectable candidates and prospective doctors, salam to all of you guys, salam to your parents, and salam to those goals which so far you have decided in your life to chase on and to become the real, gentle, successful, ideal human beings. Professor Shafique taraf se aap sab doston ko assalamu alaikum, aap doston ke walidain ko assalamu alaikum, aur aap doston ke missions ko jisko mumkin banane ke liye Allah rabbul izzat ne mujhe ye duty ata ki main lectures deliver karun, aap dost camera ke us paar baithe in lecture se istifada hasil kare, apni raah ko, apni kamyabi ki manzil ki raah ko hamwar bana sake. This is what is my job, is my duty. Mere pyare dosto, I'm thankful to you people for your views, for your reviews, and for your comments, and for your feedback, and for every that nice word that has really inspired my attention to teach you more, to share with you people more, to share with you my experiences on this field of learning from this platform of Ilm Ki Duniya, the subject English. So nice of you. Aur pyare bachcho, one more thing is there, that is I want to know more about your practices. I want to know more about your practice. So much time you give for your practice, that is more important for me to know, so that I can see that this much time you people are giving to the practice. So far you do get from my lectures, I mean you try to apply my lectures in the mode of practice, so I want to know how much time you are spending on it. Don't forget to practice. I do not restrain you with the time limit. I do not restrain you with the time check. I do not restrain you that 5 hours, 10 hours, 15 hours you should give to the practice of English. But the thing which is very much which is very very much I think important to me is the time you give to your exercise, to your work, to your lecture. In fact, in that time your attention matters a lot. If you are giving very very acute attention and extreme attention, deep attention, then I would say this much attention is this much time that is in which you people have given much attention is most important than that time that could have been counted like 15 hours you have given. तो प्यारे बच्चों, तवज्जो दीजिए और इस तवज्जो के साथ इस वीडियो को देखिए, तवज्जो के साथ इस लेक्चर को सुनिए और तवज्जो के साथ इस लेक्चर पे अमल पैरा होने की कोशिश करें. वाइल प्रैक्टिसिंग ऑन माय लेक्चर, वेयर एवर, व्हेनसो एवर एंड व्हाट सो एवर ऑफ द नेचर ऑफ द प्रॉब्लम यू फेस, डोंट हेजिटेट टू टेक्स्ट मी, डोंट हेजिटेट टू ईमेल मी ऑन professor.shafiq79@yahoo.com. And you can also give your feedback. You are already giving your feedback and your comments on the end of the videos. So, aap those questions zarur kiya kare. Questions zarur kiya karo bacho. Question karne se hi question solve hota hai. Question for the purpose to raise more information hona chahiye. Question not for the purpose to raise the opportunity to waste time. सवाल इस नौयत का नहीं होना चाहिए जिससे वक्त का ज़िया होता हो. सवाल इस नौयत का होना चाहिए कि सवाल बजाते खुद वेटेज रखता हो और सवाल का जवाब देने में भी इन्वॉल्व हो इंफॉर्मेशन, नॉलेज एंड स्पेकुलेशंस. प्यारे बच्चों, आज मेरा लेक्चर नंबर 13 है एंड टुडे आई एम गोइंग टू डिलीवर माय लेक्चर नंबर 13 टू यू पीपल. माय दिस क्वेश्चन नंबर 13 सॉरी लेक्चर नंबर 13 इज आई वुड से दैट it's my lecture number 13 but the question tag so far we have decided for today, that is isse pehle hum log sentence completion pe baat kar rahe the, yaad hai aap doston ko. Aaj hum MDCAT mein MDCAT ke English portion mein aane wale segment number 2 jise spotting the errors kaha jata hai. Aur spotting the errors mein aap doston ko batata chalun ki hota kya hai ki ek statement aapke samne paper mein maujood hoti hai aur ye statement ek nahi hoti. Question number 5, question number 6, question number 7, question number 8, question number 9, question number 10 means question number 5 to 10 spotting the errors pe mabni question hua karte hain. In these questions statements are given,
statements are given, sentences are given, and these sentences are fragmented. I mean, these statements are underlined on four parts. ये जो English statement है, को जो question number 5 to 10 तक हैं, तो इन statements को चार इन फिक्रों के चार हिस्सों को underline किया जाता है, tag किया जाता है A, B, C, D के साथ. किसके साथ? A, B, C, D. और इन चार underlined words में से या phrases में से आपको कोई एक option select करनी है. कौन सी option select करनी है? वो option that requires correction. You are to identify the option, the underlined word or the underlined phrase that requires correction, that needs correction. तो प्यारे बच्चों, this is what we call spotting the error. Spotting the error. That's fine. तो फिर थोड़ा सा समझा दूँ. Spotting the error में एक फिक्रा आपके सामने मौजूद होगा. आपके क्वेश्चन पेपर में मौजूद होता है. आप देखेंगे यहाँ व्हाइट बोर्ड पे भी मैंने लिखा है आप दोस्तों की सहूलत के लिए. उस सेंटेंस को चार मुख्तलिफ हिस्सों को अंडरलाइन किया जाता है. वो कोई वर्ड भी हो सकता है और वो कोई फ्रेज भी हो सकती है. तो उस सेंटेंस के कुछ वर्ड्स को या चार फ्रेजेस को अंडरलाइन किया जाता है और उन्हें ए बी सी डी के साथ टैग किया जाता है. आपने क्या करना है? व्हाट इज़ योर जॉब? आपने इन चार ऑप्शंस, ये जो चार अंडरलाइन वर्ड्स हैं या फ्रेजेस हैं, इन चार वर्ड्स या फ्रेजेस में से किसी एक ऐसी अंडरलाइन वर्ड या फ्रेज को सिलेक्ट करना है, चूज करना है, आइडेंटिफाई करना है, जिसमें आप समझते हैं कि गलती है, इस में गलती है, इट रिक्वायर्स करेक्शन. आपने उस ऑप्शन को आइडेंटिफाई करना है. दैट्स फाइन. तो मेरे प्यारे बच्चों, दूसरी बात इम्पॉर्टेंट विच आई थिंक विच आई कंसिडर इज समथिंग वेरी मच इम्पॉर्टेंट एंड विच आई थिंक आई शुड टेल यू हियर दैट स्पॉटिंग द एरर्स पार्ट में, जो कि क्वेश्चन नंबर 5 to 10 तक हैं, इसमें ज़्यादातर आप दोस्तों के नॉलेज ऑफ पार्ट्स ऑफ स्पीच को टेस्ट किया जाता है, योर नॉलेज ऑफ पार्ट्स ऑफ स्पीच. सो माय डियर जेंटलमैन, आप दोस्त मेरे लेक्चर नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 तक आप देखेंगे, हम दोस्तों ने पार्ट्स ऑफ स्पीच पे बात की है. वी हैव नॉट ओनली डिस्कस पार्ट्स ऑफ स्पीच, रादर आई ट्राइड माई लेवल बेस्ट टू गिव यू पीपल दी pragmatic information about the application of all these parts of speech in my first 10 lectures. तो आप दोस्त उन 10 lectures को consult कीजिएगा for the sake of better results in my next lectures. I mean, जो आज से onward में lecture आप दोस्तों को करवाने जा रहा हूँ, ज़्यादातर एक्सरसाइज पे मबनी होंगे. किस पे मबनी होंगे? एक्सरसाइज. अब हम थोड़ा कॉन्सेप्ट पे काम कम करेंगे. कॉन्सेप्ट पे लेक्चर नंबर 1 to 10 तक हम बात कर चुके हैं और उस वक्त हम लोग दोस्तों ने लेक्चर वाइज प्रैक्टिस करने की भी कोशिश की. बट नाउ ऑनवर्ड्स हम दोस्त उन 10 लेक्चर्स को अपने अगले लेक्चर्स पे अप्लाई करना सीखेंगे इन द लाइट ऑफ दोज क्वेश्चन फॉर्मैट्स which have been decided in your MDCAT English subject exam. That's fine. तो इसमें ज़्यादातर parts of speech, ज़्यादातर, I mean, it's something most often that is quite raised by the examiners. I mean, the questions raised by the examiners shall be about your knowledge of parts of speech. आओ बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5. एक्सरसाइज है, क्वेश्चन नंबर 5 है. ये एक स्टेटमेंट है, द मेन डिविजन्स ऑफ जियोलॉजिक टाइम कॉल्ड इराज आर सब डिवाइडेड इन पीरियड्स. ये स्टेटमेंट लिखी है, मैंने पढ़ भी दी. अब देखिए, वन वर्ड डिवीजन इज अंडरलाइन और इसे टैग किया ए के साथ. देन द सेकेंड वर्ड टाइम इज अंडरलाइन और इसे टैग किया हमने बी ऑप्शन के साथ. थर्ड वर्ड कॉल्ड अंडरलाइन किया गया है और इसको सी के साथ टैग किया है. एंड द फोर्थ वर्ड इज इन, दैट इज ए प्रपोजिशन, और इसे हमने डी ऑप्शन के साथ टैग किया है. प्यारे बच्चों,
sentence पढ़ लिया गया, sentence लिख दिया गया, you are watching this sentence, you have watched these underlined for words A, B, C and D. अब आप दोस्त मुझे बताइए, because आप दोस्तों ने 10 lecture already सुन लिए, पढ़ लिए, practice कर ली, आप मुझे बताइए इन 4 options में से 4 underlined words may say which one of these four underlined words or phrases needs correction. In kaun se wala underlined word correction chahta hai aap kis option ko select karenge a b c or d. प्यारे बच्चों सेंटेंस को इस क्वेश्चन को सॉल्व करते करते वक्त व्हाइल सॉल्विंग दिस स्टेटमेंट व्हाइल अटेम्प्टिंग दिस क्वेश्चन मेक श्योर सम पॉइंट्स इन योर माइंड दो चार बातें ज़हन में ज़हन नशीन कर लीजिए बैठा लीजिए इस क्वेश्चन को करते वक्त पहली बात डोंट बी नर्वस डोंट लूज टेम्परामेंट डोंट लुक हेस्टी बिलीव इन व्हाट यू हैव यकीन रखिए एतमाद रखिए ईमान रखिए जो आपके पास है दैट इज़ द बेस्ट दूसरी बात कूल डाउन रिलैक्स पढ़िए देखिए सेंटेंस स्ट्रक्चर सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट ठीक है दुरुस्त है दैट्स फाइन तीसरी बात इसमें देखिए कि जो अंडरलाइन वर्ड्स हैं क्या वो सेंटेंस स्ट्रक्चर के प्लेसमेंट के एतबार से यानी कि फिक्रे की जिस जगह पर जो लफ्ज़ मौजूद होना चाहिए अगर सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट की जगह जो वर्ड इस्तेमाल किया है क्या वो सब्जेक्ट है क्या वो नाउन है क्या वो प्रोनाउन है और द वर्ड विच हैज़ बीन देयर in the place of a verb तो लफ्ज़ को देखिए कि वर्ब की जगह जो लफ्ज़ प्लेस किया गया है क्या वो वर्ब है और देखिए कि वर्ब के बाद जो लफ्ज़ है वो ऑब्जेक्ट है या एडवर्ब है या प्रपोजिशन है क्या वो उसकी जगह है इफ़ दैट इज़ द स्पेस ऑफ दैट वर्ड क्या उस जगह वो लफ्ज़ उस सेंटेंस में उस जिस जगह इस्तेमाल किया गया है क्या वो जगह उस सेंटेंस के लिए अप्रोप्रिएट है मुनासिब है इफ़ दैट इज़ नॉट तो बात क्लियर है दिस ऑप्शन लेट्स से बी ऑप्शन इज़ नॉट करेक्ट सी ऑप्शन इज़ नॉट करेक्ट तो आप लोग दोस्तों को इस अंदाज से मालूम हो जाएगा प्यारे बच्चों तीसरी बात मेरे ख्याल में जो आप दोस्तों को जहन नशीन रखनी चाहिए जहन नशीन कर लेनी चाहिए वो है कि आप अपने नॉलेज ऑफ पार्ट्स ऑफ स्पीच को बेहतर कीजिए इम्प्रूव योर लर्निंग अबाउट द एप्लीकेशन ऑफ parts of speech aao bachcho let's try to solve it now the main divisions of geologic time called eras are subdivided in periods that's fine full stop to bachcho bataiye a option correct which one of the option in char mein se a b c d mein se kaun se wali option aap samajhte ho needs correction क्या इस लफ्ज़ को करेक्शन की ज़रूरत है क्या बी को करेक्शन की ज़रूरत है क्या सी ऑप्शन को ज़रूरत है करेक्शन की या डी ऑप्शन को ज़रूरत है करेक्शन की तो प्यारे बच्चों लेट्स सी हियर द मेन डिविजन्स ऑफ जियोलॉजिक टाइम तो बच्चों ये वाला हिस्सा यहाँ तक जो है दिस इज़ व्हाट वी कॉल नाउन फ्रेज दिस इज़ व्हाट वी कॉल subjective phrase or noun phrase here is the verb called ye past indefinite mein hai ye form durust hai subject plural the main divisions of geologic time hum dekhte hain that's fine it's correct sentence past hai tense past indefinite tense mein second form use hoti hai lihaza ye option okay I mean ye galat nahi hai lihaza ye bhi okay This option has gone, this option has gone, this option has gone. Now we have just only left with, we are left behind with one option that is in, that is D option. D option mein hum dekh rahe hain, ek preposition use ki gayi hai, that is in. To pyare bachcho,
preposition in ka istemal karte waqt humne padha tha ke in use hota hai bahut sare istemal padhe the lekin ek istemal jo is context mein hai wo maine bataya tha ke we use preposition in let's see for a thing that is already in the inside. I'm in the room, I'm in the recording room, I'm in my class, I'm in my office, in my home, in my car. So the person who is talking about me is telling someone about my inside position. So, प्यारे बच्चों, इसमें हम देखेंगे subdivided in. Subdivided in नहीं है, यहाँ पे preposition आनी चाहिए in to. लिहाजा correction ये है, हम इस option D को choose करेंगे. I mean, हमने identify कर लिया that D option is the option that is that requires, that needs correction. Okay, बच्चों? So this is what. अच्छा, अब मैंने बता दी. दूसरी बात बताई. In क्यों नहीं? Into क्यों? तो प्यारे बच्चों, into इसलिए इस्तेमाल होता है. ये already बता चुका हूँ उस lecture में जिसमें हमने preposition का इस्तेमाल discuss किया था. We had discussed about the use of preposition. But once again, I can revise for your better sake here. Why to use preposition into? Into we use only in a situation when we had observed or whenever we have observed something moving from outside to inside. जब भी हम किसी चीज को, किसी बात को, किसी शख्स को, किसी noun को बाहर से अंदर outside to inside move करते देखें, we use the preposition into. That's fine. Okay बच्चों, so subdivided into. तो into नहीं लिखेंगे आप, आपने नहीं into लिखना, आपने इस option को select किया. किस option को select किया? आपने उस word को, उस option को select किया, identify किया that needs correction. आपकी job सिर्फ इतनी है. कितनी है आपकी job? सिर्फ और सिर्फ identify करने की. That's fine. किसे identify करना है? Corrections को, correct words को नहीं, बल्कि उस option को identify करने जो correct होनी चाहिए, जिसमें mistake है, जिसमें incorrect है. That's fine. प्यारे बच्चों, let's go for the next one. Let's go for question number 6. That is again about spotting the errors. तो प्यारे बच्चों, let's have a look on this statement. I would read this statement for your easiness, for your ease. Statement क्या है? Question number 6 है. Statement है, gods are extremely destruction to natural vegetation for soil erosion. Okay, the word extremely is underlined. B option pe word destruction is underlined. Third C option pe natural underlined. And the fourth option D pe word soil has been underlined. Pyare bachcho, now you tell me in char underlined words में से कौन सा word, कौन सी option गलत है? कौन सी option, कौन सा word गलत है, mistake है, जिसे correction की जरूरत है? तो बताइए. A either it is A, क्या A option को दुरुस्त करना चाहिए, क्या हमें B option को दुरुस्त करना है, क्या इसे sentence में option C को दुरुस्त होना चाहिए, और क्या इसे sentence में option D को correct होना चाहिए? बताइए, which one out of these four needs correction? So identify it. तो प्यारे बच्चों, let's apply that same technique over here. जो अभी हमने देखी थी कि सेंटेंस स्ट्रक्चर को सामने रखिए, क्या सब्जेक्ट की जगह सब्जेक्ट का वर्ड इस्तेमाल हुआ, क्या वर्ब की जगह वर्ब का वर्ड इस्तेमाल हुआ, क्या ऑब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट की जगह इस्तेमाल होने वाले वर्ड इस्तेमाल हुए. लेट्स गो फॉर दैट एंड वी कैन सी हियर, हियर इज द सब्जेक्ट गॉड्स, हियर इज द प्लूरल सब्जेक्ट एंड वी कैन सी हियर द प्लूरल हेल्पिंग वर्ब एंड वी कैन सी हियर द वर्ड एक्सट्रीमली, एक्सट्रीमली, दैट्स फाइन. ओके, सो इट्स करेक्ट, इट्स करेक्ट. एंड डिस्ट्रैक्शन, डिस्ट्रैक्शन. तो प्यारे बच्चों, आपको मालूम है हेल्पिंग वर्ब के बाद वाला जो हिस्सा है दैट इज ऑफ वर्ब और एंड एडवर्ब, वर्ब एंड एडवर्ब. आप जानते हो एडवर्ब उस लफ्ज को कहते हैं जो वर्ब को क्वालिफाई करता है, और एडवर्ब में ज्यादातर वर्ड्स, बहुत सारे वर्ड्स आप देखेंगे, ज्यादातर वो अल्फाज जो
एडवर्ब का रोल प्ले करते हैं. आप देखेंगे दोज वर्ड्स एंड्स इन एल वाई, एल वाई. तो एक्सट्रीमली इस अंदाज में एडवर्ब है. तो बच्चों मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि हेल्पिंग वर्ब के बाद वाली जगह किसकी है, फौरन वाली बात, इमीडिएट आफ्टर हेल्पिंग वर्ब, दैट इज ऑफ वर्ब. हाँ मुझे बताओ, डिस्ट्रक्शन लफ्स, ये जो वर्ड डिस्ट्रक्शन है, ए ऑप्शन करेक्ट है, एक्सट्रीमली एडवर्ब है, ये करेक्ट है, इसे करेक्शन की ज़रूरत नहीं है, लिहाजा हम इसे इग्नोर करेंगे. लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट ऑप्शन, दैट इज डिस्ट्रक्शन. तो बच्चों ज़्यादातर वो अल्फाज जो आई ओ एन पे ख़त्म होते हैं वो नाउन कहलाते हैं. वो क्या है, नाउन. दे वर्क एज नाउन, दे आर नाउन. तो प्यारे बच्चों, माई डियर रिस्पेक्टेबल कैंडिडेट्स, द वर्ड्स विच अपीयर आफ्टर हेल्पिंग वर्ब ऐसे सेंटेंसेस जिनमें हेल्पिंग वर्ब्स के बाद वर्ब आना चाहिए, तो वहाँ वर्ब ही की फर्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म होनी चाहिए ना, नाउन तो नहीं होना चाहिए. डिस्ट्रक्शन, ये वर्ड डिस्ट्रक्शन नाउन है, हम इसे चेंज करेंगे. सो द वर्ड शुड नॉट बी डिस्ट्रक्शन. समहाउ जो हमारे दायरे अख्तियार है वो हमें आइडेंटिफाई करना है, तो आइडेंटिफाई किया दैट दिस ऑप्शन नीड्स, बी ऑप्शन नीड्स करेक्शन. तो करेक्शन में बता देता हूँ, पेपर में लिखना ज़रूरी नहीं है, आप दोस्तों को बता रहा हूँ, दैट इज डिस्ट्रक्टिव. व्हाट इज दिस डिस्ट्रक्टिव, तो यहाँ पे वर्ड आना चाहिए डिस्ट्रक्टिव. ओके बच्चों, व्हाट शुड बी हियर, डिस्ट्रक्टिव. गॉड्स आर एक्सट्रीमली डिस्ट्रक्टिव टू नेचुरल वेजिटेशन फॉर सॉइल इरोजन. तो प्यारे बच्चों हमने देखा कि ऑप्शन बी नीड्स करेक्शन. Let's move to question number 7. That's another statement for your sake. I would like to write it here. And you're supposed to raise your questions in the light of those two questions which we already have done for your easiness. I mean question number 5 and 6. Let's move to question number 7. And question number 7 is here. The strength of a rope is directly proportional to its cross-sectional area. The strong of a rope, question number 7 है, statement number 7 है, the strong of a rope is directly proportional, is directly proportional, is directly proportional to its क्रॉस सेक्शनल एरिया, टू इट्स क्रॉस सेक्शनल एरिया. ओके, नाउ वन इज हियर, फर्स्ट वर्ड जो अंडरलाइन किया गया है वो है स्ट्रॉन्ग, दूसरा वर्ड जो अंडरलाइन किया गया है बी ऑप्शन पे वो है डायरेक्टली, जो तीसरा वर्ड अंडरलाइन किया गया है सी ऑप्शन पे दैट इज प्रोपोर्शनल, जो फोर्थ वर्ड अंडरलाइन किया गया है डी ऑप्शन पे दैट इज क्रॉस सेक्शनल. तो प्यारे बच्चों नाउ वंस अगेन वी हैव टू स्पॉट द एरर, हमें गलती, जिस हिस्से में गलती है इस सेंटेंस के अंडरलाइन किए जाने वाले फोर वर्ड्स और फ्रेजेस में से जो इनकरेक्ट है हमें उसकी तलाश करनी है. तो आइए लेट्स हैव ए लुक ऑन दिस स्टेटमेंट, लेट्स हैव ए लुक ऑन दिस सेंटेंस, जो बज़ाहर एक लंबा सेंटेंस है, लेट्स हैव ए लुक ऑन इट. तो सेंटेंस को स्प्लिट करने का आसान तरीका हम पढ़ चुके हैं, सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट. सो लेट्स सी हेल्पिंग वर्ब से पिछला हिस्सा, पहले वाला पार्ट जो है हेल्पिंग वर्ब से पहले वाला पार्ट, एज वी नो दैट इन पॉजिटिव स्टेटमेंट्स वो सब्जेक्ट पार्ट होते हैं, वो नाउन पार्ट होते हैं, सब्जेक्ट पार्ट होता है, दैट इज़ द प्लेस ऑफ द सब्जेक्ट. सो वी कैन सी हियर दैट द स्ट्रॉन्ग ऑफ ए रॉप, ये सब्जेक्ट पार्ट है. नेक्स्ट वी सी दैट इज हेल्पिंग वर्ब, देन द नेक्स्ट वन इज दियर, देन ऑब्जेक्ट इज दियर. तो इसमें देखिए क्या नाउन ये जो हिस्सा है इसमें जो वर्ड अंडरलाइन है क्या ये ठीक है. तो मेरे प्यारे बच्चों वेन वी हैव ए लुक ऑन इट, तो हमने देखा कि स्ट्रॉन्ग वर्ड जो है ये तो एडजेक्टिव है. क्या है वो, एडजेक्टिव है. स्ट्रॉन्ग मैन,
strong vision, strong character. पढ़े हैं ना ऐसे word. The word strong जो है that is an adjective. क्या इस फिक्रे में adjective की बात हो रही है? शायद नहीं. बात adjective की नहीं हो रही. हमें यहाँ पे word strong नहीं लेना. हमें यहाँ पे word लेना था strength of a rope. लिहाजा हम देखते हैं the strong of a rope, the strong of a rope. ये जो word strong है, जो underline है A option के साथ, ये ठीक नहीं है because it's an adjective. चूंकि ये लफ्ज़ adjective है, let's do our job. पहला काम हमने किया, identify किया, तो identify के करके बता दिया गया A option is the error place. बच्चों adjective, okay, ये बात होगी, A option incorrect है, यही स्पॉटिंग एरर है, जवाब दुरुस्त हो गया. लेकिन करेक्शन कैसे है? आई मीन क्या होना चाहिए था यहाँ पे? अगर स्ट्रॉन्ग नहीं होना था फिर क्या होना चाहिए था? तो आपको मालूम है ना कि जो सब्जेक्ट की जगह है वहाँ पे नाउन या प्रोनाउन वर्ड इस्तेमाल होते हैं. कौन से वर्ड इस्तेमाल होते हैं? नाउन और प्रोनाउन. एम राइट? तो प्यारे बच्चों यहाँ पर वर्ड नाउन इस्तेमाल होना चाहिए था. तो स्ट्रॉन्ग का नाउन है स्ट्रेंथ. क्या वर्ड है? दैट इज स्ट्रेंथ. सो द वर्ड स्ट्रेंथ is the correct one. We need not to write this word here. We need not to write this word here. Hame jo karna hai, that is to mark the option that is looking for correction, that needs correction. Pyare bachcho, let's go very much like the same. Let's have another, I mean, sentence for the purpose to have better understanding, spotting the errors. Gentlemen, it's not difficult, nothing is difficult in life. What makes it easy? That is your time, that is your attention. And thank you very much that you people are giving attention to these lectures, and you people are also learning a lot, mashallah. And this is what we people want to have in you, and that is the trust in your learning, the belief in what you have. Bachcho, question number 8 dekhte hain. एंड द क्वेश्चन नंबर 8 में एक और स्टेटमेंट है हमारे सामने, दैट इज ब्लैक बियर्स कैन मूव रैपिडली. ब्लैक बियर्स कैन मूव रैपिडली व्हेन नेसेसरी एंड आर स्किलफुल. व्हेन नेसेसरी and are skillful tree climbers for their size. Skillful tree climbers for their size and weight. For their size and weight. प्यारे बच्चों words हैं, let's see underline word. Option A है rapidly, option B है necessary, option C है skillful, and let's see option D, way. So, what do you say? Which one of these four underlined words named as A, B, C, D needs correction? तो प्यारे बच्चों आइए देखते हैं. Black bears can move rapidly. तो ये verb है, verb के बाद adverb, that's fine. ये correct है, लिहाजा ये option भी नहीं है. हम देखते हैं ये दुरुस्त है. इसके बाद हमने देखा necessary, okay, this one is also correct. Skillful को हमने देखा तो ये भी ठीक है. Tree climbers for their size and weight. तो प्यारे बच्चों, I can see here that this D option is incorrect. तो इस फिक्रे में मुझे मैं जो देखता हूँ, आप दोस्त देख रहे हो, but I can see here D option is incorrect. यहाँ वर्ड
वे वर्ड क्या है, ग्रामेटिकल लैंग्वेज में क्या है ये वर्ड, आप मुझे बताइए. क्या ये एडवर्ब है, क्या लफ्ज वे एडवर्ब है, वर्ब है, एडजेक्टिव है, नाउन है, व्हाट इज दैट. और दूसरी बात ये बताइए कि ये जो स्पेस है, ये जो प्लेस है इस सेंटेंस में, ये एडवर्ब की जगह है, वर्ब की है, नाउन की है, ये किसकी है. जस्ट हैव लुक ऑन इट. ब्लैक बियर्स कैन मूव रैपिडली एंड नेसेसरी एंड आर स्किलफुल ट्री क्लाइंबर्स फॉर देयर साइज एंड वे. तो भाई प्यारे बच्चों, साइज वर्ड साइज इज हियर. व्हाट डू यू से अबाउट इट? इट्स ए वर्ब और ए नाउन. चलें ऑप्शन छोटी कर दी. बताइए ये वर्ब है या नाउन है. इस तरह से इसके बारे में बताइए, वे वर्ब है या नाउन है. ये इसलिए पूछ रहा हूँ कि अगर यहाँ पे बात आपको क्लियर हो जाती है तो सेम ऑफ सेम स्ट्रक्चर वर्ड मस्ट बी प्लेस्ड हियर, ऑफ दैट सेम स्ट्रक्चर वर्ड प्लेस्ड हियर. अब यहाँ हम देखते हैं ये वर्ब है, बट द वर्ड साइज इज नॉट अ वर्ब. ये वर्ड वे जो है ये वर्ब है. डी ऑप्शन हम देखते हैं ये इनकरेक्ट है, चूँकि ये सेंटेंस की ये पोजिशन वर्ब की नहीं है. दिस इज़ नॉट द प्लेस ऑफ वर्ब हियर. यहाँ पे आना चाहिए वर्ड वेट. करेक्शन कर देता हूँ आपको, इस सेंटेंस के करेक्शन करके बता रहा हूँ कि यहाँ पे वर्ड आना चाहिए था वेट. और प्यारे बच्चों, लफ्स वेट जो है दैट इज़ ए नाउन, लिहाजा यहाँ पे नाउन प्लेस होना चाहिए था, प्लेस वेट का वर्ड होना चाहिए था. वर्ड वेट यहाँ नहीं है, नाउन वर्ड नहीं है, ये वर्ड वर्ब है. डी ऑप्शन है, अंडरलाइन है, लिहाजा हमने डी ऑप्शन को इनकरेक्ट किया. प्यारे बच्चों, लेट्स गो विद अ लिटिल स्पीड टुवर्ड्स द नेक्स्ट वन एंड दैट इज क्वेश्चन नंबर 9. इस क्वेश्चन नंबर 9 पे देखते हैं कि व्हाट डू वी हैव फॉर यू पीपल टू शो एंड टू प्रैक्टिस. सो क्वेश्चन नंबर 9 इज हियर एंड दिस क्वेश्चन इज, लेट्स सी द स्टेटमेंट. पीच ट्रीज ग्रो गुड. पीच trees grow good in a variety of soil types, in a variety of soil types, comma, but do best in sandy loam, but do best in sandy loam. That's good. Let's see the words which are underlined. That is grow, A, good, B, and let's see another one. That is soil types, C option, and D is here. That is sand loam. My dear gentlemen, once again, this one question number 9 is here for you people to exercise and to help me in looking for that underlined word which needs correction. याद रहे आप दोस्त वीडियो देख रहे हो प्रोफेसर मोहम्मद शफीक के साथ, स्पोर्टिंग दी एरर्स, जो कि MDCAT में इंग्लिश पोर्शन में एक ख़ास अहमियत का हामिल सवाल है. इसमें क्वेश्चन नंबर 5 से 10 क्वेश्चन हैं. आप दोस्त, यू आर प्रैक्टिसिंग विद मी हियर. प्यारे बच्चों, इस सेंटेंस में हम देखते हैं what we can see here, the word underline grow, then good, then soil types, then sandy loam, sand loams. Okay, that's fine, sand loam. प्यारे बच्चों, आप बताइए कि which one of the option is here, which one of the option we can see here, which one of the option do you think? बच्चों, इस sentence में थोड़ा सा गौर कीजिए कि दो जगहों का इस्तेमाल हो रहा है, एक है soil types और दूसरा है sandy loam. लिखा गया कि वैरायटी ऑफ सॉइल टाइप्स, लेकिन ये बेहतर हैं, बेहतर ग्रोथ इनकी होती है सैंडी लॉम. चूंकि थोड़ा सा कंपैरिजन है, कंपैरिजन में आप दोस्त जानते हो सेंस गुड इस्तेमाल नहीं होती. हम यहाँ देखते हैं ऑप्शन बी नीड्स करेक्शन, ऑप्शन बी नीड्स करेक्शन. हमने स्पॉट किया इस सेंटेंस में the underlying word that needs correction, that is option B. क्या होना चाहिए था यहाँ पे, इस option में बेहतर कैसे होता, ये sentence correct sentence कैसे हो सकता था अगर हम good की जगह यहाँ word well लगा देते. So the word well gives better sense than that of the word good.
Let's go for the last statement here, and the last statement is question number 10. And let's have another struggle, let's have another attempt, let's try to see what we can learn from this statement number 10. Question number 10 is here, and this question number 10, in the light of spotting the errors, I'm letting you people to have an idea how to improve your skills. So last statement is here, the unit of measuring called the unit of measuring is called the foot was originally based. Foot was originally based. Originally based on the length of the human foot. तो options है बच्चों, A option पे है measuring, originally पे है B option, C option देखते हैं, let's see, based on, and the fourth option is, D option is human foot. Unit of measuring, प्यारे बच्चों, subject, verb, object, three major parts of a sentence, ये बात आप जानते हो, मैं बारह मरतबा repeat कर चुका हूँ. Spotting the error में सबसे पहले आप दोस्तों को sentence को split करके subject को subject की जगह देखना है, verb देखिए, then object देखिए. अगर ये अपनी position पे मौजूद नहीं है तो इनकी position पे जो word underline किया गया है, जो irrelevant है, जो incorrect है, you must underline that. You must select that. प्यारे बच्चों, इस सेंटेंस में भी छोटी सी गलती वाज़े है. Error is very much clear. अगर आप थोड़ी सी तवज्जो दें, थोड़ी सी अटेंशन दें, मोबाइल ऑफ कर दें, गपशप छोड़ दें, थोड़ा सा सेंटेंस पे फोकस करें, थोड़ा सा टाइम अटेंशन रिक्वायर्ड है आप कि यकीनन आईसेट बहुत अच्छी है, मगर इस आईसेट से बेहतर आपकी सोचने की सलाहियत, आपकी डिटेक्ट करने की सलाहियत भी होनी चाहिए, डिटेक्शन क्वालिटी, राइट. तो प्यारे बच्चों, इसमें देखिए ये हेल्पिंग वर्ब है, और इस हेल्पिंग वर्ब से पहले वाला जो हिस्सा है, दिस इज़ द स्पेस ऑफ द सब्जेक्ट. तो सब्जेक्ट में वर्ड सब्जेक्ट की सूरत में आना चाहिए, ना सब्जेक्टिव केस में आना चाहिए. मेजरिंग वर्ड बेसिकली तो वर्ब है, और वर्ब का सब्जेक्ट की जगह क्या काम, इट डजंट मेक अ सेंस. सो लेट्स हैव अ लुक ऑन इट. यूनिट ऑफ मेजरिंग ये वर्ब है, वर्ब सब्जेक्ट की जगह इस्तेमाल नहीं होता, लिहाजा हम इसे सेलेक्ट करते हैं कि दिस ए ऑप्शन इज नॉट करेक्ट. दिस ऑप्शन रिक्वायर्स, this option A requires correction. तो correction में बता देता हूँ, measuring verb है, तो इस verb का noun क्या है, measurement. क्या word है, measurement. तो यहाँ पे word होना चाहिए था measurement. क्या होना चाहिए था word, that's measurement, am I right? So my dear gentlemen, noun होना चाहिए था, ये verb है. सब्जेक्ट की जगह जो वर्ड इस्तेमाल होते हैं, या तो हम उसे नाउन कहते हैं, या हम उसे कहते हैं पार्टिसिपल, या हम उसे कहते हैं, या हम उसे कहते हैं जिरण. मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर नंबर, वैसे तो ओवरऑल ये लेक्चर नंबर 13 था, लेकिन स्पॉटिंग दी एरर चूँकि आज हमने इसका स्टार्ट लिया है, दिस शेल कम इन योर पेपर फ्रॉम क्वेश्चन 5 to 10, इसमें मेरा लेक्चर नंबर 1 है. आप दोस्तों ने आई होप एंजॉय किया होगा, सीखा होगा, इस पर अमल करेंगे आप लोग. नेक्स्ट लेक्चर तक आप दोस्तों के फीडबैक से आपके क्वेश्चन मुझ तक मौसूल हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला. वी शैल गो विद मोर एक्सरसाइजेज नाउ. टिल देन अपना ख्याल रखिएगा. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु. प्रोफेसर शफी को इजाज़त दीजिए. अल्लाह आपका हामी व नासिर हो, आपके वालिदैन को सलामत रखे. अल्लाह हाफिज़. टेक केयर. बाय बाय.